तो हे गाइस, वेलकम टू आवर चैनल यूनिक कंटेंट। तो आज की वीडियो में करने वाले कंपैरिजन नॉइज बर्ड्स प्ले की JBL ट्यून 120 TWS के साथ। तो चलिए शुरू कर लेते हैं हमारी वीडियो को। तो ये रहा हमारा नॉइज ईयरबड और ये रहा हमारा JBL का ईयरबड। तो कृपया कर ईयरबड को ऊपर ले आएं। तो ये रहा दोनों ईयरबड गाइस। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये वाला ईयरबड JBL ट्यून 120 है और दोनों की MRP आपको तो डब्बे में सेम मिल जाती है, पर इसकी प्राइसिंग काफ़ी डिफरेंट होती है। MRP आपको दोनों की 7,999 देखने को मिलती है, पर इसकी रियल प्राइस है 6,000 गाइस, बल्कि इसकी प्राइस 3,000 है। तो ये काफ़ी ओल्ड हो चुका है गाइस और ये नया नया ही आया है, अभी लगभग 1 वीक पहले ही ये लॉन्च हुआ है। तो मैंने इसे बाय कर लिया, सोचा क्यों ना इसकी कर ली जाए अनबॉक्सिंग हमारे व्यूअर्स के लिए। तो ये रहा JBL, जो कि काफ़ी हैवी लगता है गाइस देखने में, और काफ़ी हैवी ये है भी। मे बी ये 100 ग्राम्स का होगा और ये 50 ग्राम्स का गाइस। ये बहुत हल्का है देखने में और आपको फील बहुत हल्का देगा गाइस। आपकी इसकी जो बर्ड्स है वो भी काफ़ी हल्के हैं, 4 ग्राम्स के सिर्फ बर्ड है, जो कि बहुत मतलब कि बहुत अच्छी क्वालिटी की मुझे लग रही है देखने में। इसकी बर्ड्स की आप क्वालिटी देख सकते हैं गाइस। तो ये ऐसा एक बर्ड होता है, तो कि काफ़ी अच्छी मुझे इसकी भी क्वालिटी लगी थी। मैंने इसे काफ़ी दिनों से यूज़ किया है, लगभग मैं 6-7 महीने से इसे यूज़ कर रहा हूँ। मुझे इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो इन दोनों की बर्ड आप तो एप्पल आईपॉड प्रो की डिज़ाइनिंग आपको देखने को मिल जाती है गाइस, ये इन बर्ड्स में जो नॉइस ने प्रोवाइड किया है। और JBL ट्यून में तो इनकी अपनी डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी गाइस। तो मेरे हिसाब से बैटरी की क्वालिटी, बैटरी की मैंने देखी कैपेसिटी, तो बैटरी में तो एब्सोल्युटली नॉइस ही जीतता है, जबकि वो हल्का है गाइस, बहुत हल्का है। पर साउंड की क्वालिटी में आप जान हो सकता है आप जान गए होंगे गाइस, क्योंकि JBL साउंड का बहुत ज़्यादा चैंपियन होते आ रहा है। और JBL हरमन, जो कि पुराने TWS और बहुत सारे पुराने स्पीकर्स में यूज़ होते थे और काफ़ी अच्छी कंपनी है गाइस ये भी। तो आपको ये 16 आवर का ही बैकअप देता है, जबकि वो 25 आवर का बैकअप दे देता है। आपको इसमें ब्लूटूथ 4.3 देखने को मिलता है, उसमें ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है, क्योंकि वो नया जनरेशन का है गाइस, अभी नया नया ही वो लॉन्च हुआ है। लेकिन दोनों की आवाज़ की क्वालिटी की मैं बात कर लूँगा, तो इसकी आवाज़ की क्वालिटी मैं क्लियरली कह देता हूँ कि उतना ज़्यादा बेस आपको इसमें देखने को नहीं मिलता, और इसमें बहुत ज़्यादा बेस आपको देखने को मिल जाता है आजकल के सॉन्ग के हिसाब से। लेकिन अगर आप एक क्रिस्प साउंड सुनना चाहते हैं गाइस, एक हाई क्वालिटी की साउंड सुनना चाहते हैं, तो आप यही परचेज़ कीजिए। एब्सोल्युटली आपको इसमें नहीं मिलेगा। आपको एक स्टेरियो, यानी आप अगर कोई 3D साउंड भी सुनते हैं तो आपको 3D तक फीलिंग आ जाएगा गाइस, जबकि इसमें नॉइस कैंसिलेशन भी आपको नहीं मिलता। उसमें आपको नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलता है। पर फिर भी मैं JBL ट्यून 120 की तरफ ही जाऊँगा, क्योंकि मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। हालांकि ये आपको थोड़ा सा भारी लगेगा गाइस कान में, क्योंकि ये थोड़ा हैवी है। उससे मैं क्लियरली बोल देता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा हल्का है गाइस। आपको फिटिंग भी काफ़ी अच्छा बैठ जाएगा। ये बहुतों के कान में नहीं लगता है गाइस, क्योंकि इसकी शेप ही कुछ ऐसी है। पर इसकी ऑडियो क्वालिटी मुझे, मतलब कि मैं इसे रेटिंग देना चाहूँगा इस, तो मैं इसे रेटिंग, अगर बेस को हटा दिया जाए तो इसकी रेटिंग एब्सोल्युटली 4.8 की होनी चाहिए, और उसकी रेटिंग मेरे हिसाब से 3 की होनी चाहिए। पर अगर बेस लगा दिया जाए तो वो 4.8 का हो जाता है गाइस, और बेस में यह काफ़ी डाउन है, तो यानी दोनों अपोजिट हो जाते हैं, ये 3 की रेटिंग में आ जाता है। तो अगर आपको ये दोनों परचेस करना है गाइस, तो मैं दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको इसमें सिर्फ 5mm के ड्राइवर्स देखने को मिलते हैं, जब आपको JBL में सिर्फ 5mm के ड्राइवर देखने को मिलते हैं, बल्कि आपको नॉइज़ में 10mm मतलब दूना साइज़ का ड्राइवर देखने को मिल जाता है। आपको इसमें साइज़ भी थोड़ा सा बड़ा देखने को मिलता है, पर ये बहुत हल्का है गाइस। ये मुझे बहुत फिट, मतलब कि कंफर्टेबल तो आपको ये ज़्यादा लगेगा गाइस। पर सिर्फ आप मतलब कि सिर्फ ऑडियो आपको चाहिए, सिर्फ गुड क्वालिटी की ऑडियो चाहिए गाइस। आपको बेस भी नहीं चाहिए, मतलब कि बेस आपको ख़राब नहीं मिलेगा गाइस। ये एब्सोल्युटली बेस के लिए ही बना था, प्योर बेस, 0 केबल्स आपको देखने को मिला था। लगभग 1 साल पहले ये बेस के लिए ही बना था, बहुत अच्छा उस समय ये वर्क कर रहा था। पर आजकल के ज़माने में इससे कम प्राइस के भी ईयरफोन इससे गुड क्वालिटी के बेस प्रोवाइड कर देते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आजकल के आप ईयरफोन, अगर आप बजट फ्रेंडली है गाइस, तो एब्सोल्युटली आप वो लीजिए, क्योंकि आपको बेस भी ज़्यादा अच्छा मिलेगा और वोकल क्वालिटी भी उसकी कुछ ख़राब नहीं है। पर अगर आपको बहुत ज़्यादा हाई डेफिनेशन का ऑडियो चाहिए, तो आप एब्सोल्युटली इसके तरफ जाइए। या और भी आप कोई महंगे प्रोडक्ट्स JBL के या बोस कि ये सब के ले सकते हैं आप गाइस। तो अगर आप एक अच्छा सा नॉर्मल यूज़ करिए लेना चाहते हैं, तो आप एब्सोल्युटली नॉइस के लीजिए गाइस। मुझे नॉइस का ज़्यादा अच्छा लगा। प्राइस के हिसाब से आपको परफॉर्मेंस उसमें ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है, और बैटरी लाइफ भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। और कलर की बात कर ली जाए गाइस, तो इसमें आपको 2 कलर देखने को मिल जाता है। एक वाइट कलर में आपको देखने को मिल जाता है, और
और एक ब्लैक कलर में देखने को मिल जाता है। इसमें आपको 3 कलर देखने को मिलता है, एक वाइट ब्लैक और एक ग्रीन देखने को मिल जाता है गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें आपको बटन देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें आपको बटन देखने को मिल जाता है गाइस। पर इसमें आपको टच सेंसर देखने को मिलता है, आपको इसमें ईयर डिटेक्शन देखने को मिलता है। बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स अभी डाल दिए गए हैं नए नए ईयरफोन्स में, तो इनकी कंपैरिजन तो वैसे नहीं बनती थी, पर फिर भी मैंने किया उसमें। बल्कि कॉर्ड माइक इसमें आपको देखने को मिल जाएगा, इसमें माइक की क्वालिटी भी कोई खास आपको नहीं देखने को मिलेगी। तो एब्सोल्युटली मैं इसे ही विनर घोषित करता हूँ गाइस, क्योंकि प्राइस के हिसाब से JBL उतना अच्छा नहीं दे पाया। पर अभी के JBL के नए प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छा आ रहे हैं गाइस, और ये पुराना उस समय हो गया था, पर उस समय का ये बेस्ट प्रोडक्ट माना जाता है गाइस, क्योंकि ये उस समय 7 से 8 हज़ार के रेंज में बिकता था। मैंने भी इसे परचेज़ किया था 6,500 के रेंज में, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा उस पर। अभी के रेंज में मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की ईयरबड्स आ चुकी है, तो आप इसे इग्नोर करके आप उसे ही लेना पसंद करेगा, क्योंकि इसमें मुझे ऑडियो क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।